जय हिंद जय भारत जय हिंद अजीत बड़े गंभीर मुद्दे पे आए हैं कि एक देश एक पंजाब और ज्यादा एक पंजाब और दो कानून जिस तरह कही एक पंजाब और दो कानून देखो एक पंजाब का कानून दो किस तरह हो सकते हैं ਜਵੰਦਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਹਾਦਸਾ ਕਿੱਕ ਦੁੱਗਲ ਸੋਇਆ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਆ ਕੇ ਕੁਝ ਨੰਗ ਬਾਨੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਰੋਕਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਪੂਰੀ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਕੀਤੀ ਦੁੱਗਲ ਸੋਇਆ ਚਾਹ ਦੇ ਮਾਲਕ ਉੱਪਰ ਕਾਤਲਾਨਾ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋੜੀ ਗਈ ਪੂਰਾ دہشت ਦਾ ਨਾ ਹੋ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹ ਨਲਕਾਰਾਂ ਮਾਰੀ ਗਈਆਂ ਉਸ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਜਾਨਵਾਰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ 12 ਲਹਿਰਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਤੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਉਸ 2012 ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਮੁਖਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਸ਼ਿਫਾ ਪੰਜਾਬ ਲਖਤਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਰੋਸ ਦੇ ਰੂਪ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੌਜਵਾਨ ਆਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਹਾ ਸੁਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਆਥਾ ਪਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ और शिवसेना लीडर पर परचा दर्ज कर दिता जाता दो सौ पचानवे का परचा दर्ज किया जाता दो सौ पचानवे का ना कोई सतकुंजा ना कोई तेईस ना कोई चौबीस ना कोई पच्ची सीधी ही दो सौ पचानवे यह मतलब एक पंजाब दो कानून जा रहे हैं

कि लिस्ट बनाओ एक कि पूरे पंजाब हिंदू धर्म के किन्ने लीडर ने और जिन्हें लीडर पूरे पंजाब शिवसेना के है हिंदू लीडर है उन्होंने फड़ के जेल बंदर दे दो कि पता लग सके कि तो दिमाग की है क्यों इस तरह हो रहा है, है? हिंदुओं की आवाज में लगातार दबाया जा रहा है और दूजे पास सरकार झुकी बैठी है बहुत शर्म की गल है तो ला लेना सारे आम लोगों लग रहा कि है कि धक्का गुंडागर्दी है पर तो ही अपनी अखों पर पट्टी बल्ली हुई है जोड़ी अखों को तो पट्टी जाइ तो जाएगी हिसाब न जिस दिन पूरा हिंदू समाज हिंदू वोट तेजे खिलाफ हो गया तो जिस तरह दिल्ली सरकार गई है पंजाब सरकार नहीं रहेगी की माड़ा घट होना जो रोस ग्रोप किता लाया जे कोई ने आगे बोलिया उन्हीं रोकों की बजाय तुम शिवसेना नेता उ दो सौ पचानवे का परचा दर्ज पवाता जे तो मदद गल है तो तुम अभी पुलिस में क्यों नहीं कि पुछे कितूत है यहां मतलब साफ जाहिर हो रहा है कि पंजाब एक तो हिंदुआना छेला व्यवहार किया जा रहा है और जे इस रहा समाज कभी भी इससे पहले रवहार नहीं सहेगा और आने वाले समय मूह तौर जवाब दिता जाएगा तो दे, अपनी विचारधारा बदलो समय रेंदे अपने सिस्टम में सुधारो समय रे अपने जो पर दूज बूझ बंद करो इंसाफ की गल करो इंसाफ की परिभाषा समझो एक पासे गुंडागर्दी एक पास कोई अपने रोस बैठा दोनों के जमीन समान का फर्क है पर फिर भी तो दोषी किनों है तो भी नहीं पता और समय अपनी विचारधारा में बदलो नहीं तो हिंदू समाज इकट्ठा होया तो विचारधारा बदले ना बदले सरकार जो बदलेगी इस चीज तो सचेत रहो इस चीज और इस चीज सोचो बस मैं यही कह दो सौ पचानवे हिंदुओं ते क्यों जय हिंद जय भारत